शरारती बच्चा। मास्टर जी एक सवाल पूछें। मास्टर जी हाँ हाँ पूछो। बच्चा हाथी को फ्रीज में कैसे रखेंगे? मास्टर जी बेवकूफ, हाथी फ्रीज में नहीं जा सकता है। बच्चा मास्टर जी फ्रीज बहुत बड़ा है, पहले फ्रीज खोलेंगे और हाथी को अंदर डाल देंगे। बच्चा एक सवाल और पूछूं? मास्टर जी हाँ हाँ पूछो। बच्चा गधे को फ्रीज में कैसे रखेंगे? मास्टर जी पहले फ्रीज खोलेंगे और गधे को उसमें रख देंगे। बच्चा गलत जवाब, पहले हाथी को बाहर करेंगे फिर गधे को फ्रीज में रखेंगे। बच्चा एक सवाल और पूछूं? मास्टर जी हाँ हाँ पूछो। बच्चा बंदर के जन्मदिन की पार्टी में सभी जानवर एवं जीव जंतु आए, परंतु एक जानवर नहीं आया, उसका नाम बतलाएं। मास्टर जी शेर नहीं आया होगा क्योंकि वह आता तो सभी को खा जाता। बच्चा फिर गलत जवाब, गदहा पार्टी में नहीं आया क्योंकि गदहे को तो हमने फ्रीज में बंद कर दिया था। बच्चा एक सवाल और पूछूं? मास्टर जी गुस्से से बोले हरामजादे। बच्चा रास्ते में एक नदी है जिसमें एक खतरनाक मगरमच्छ रहता है एवं उस नदी के ऊपर आने जाने के लिए पुल भी नहीं है, आप नदी कैसे पार करोगे? मास्टर जी मैं नाव लेकर नदी पार करूंगा। बच्चा फिर गलत जवाब। मास्टर जी हरामजादे बोल कैसे? बच्चा मास्टर जी इतनी जल्दी नाव कहां से आपको मिलेगी, तब तक तो आप नदी तैर कर भी पार कर लोगे। मास्टर मगरमच्छ से तेरा बाप बचाएगा। बच्चा मास्टर जी आपकी इतनी फटती क्यों है? आपको तो पता है कि सभी जीव जानवर बंदर की बर्थडे पार्टी में गए हुए हैं, तो मगरमच्छ नदी में कैसे आ जाएगा? मास्टर जी बेहोश हो गए, हंसना बाद में, पहले फॉरवर्ड करो।